गुड मॉर्निंग गाइस, पहली सहरी मुबारक। मामा ने पराठे बनाए हैं, आलू वाला सालन, दही, कावा, वहाब, पापा खा। माय गॉड, पहले रोजे पे इतनी ज्यादा स्नो। गाइस, पहला रोजा है। मम्मा और इतनी हो रही, मामा की टर्मीन है, मामा की अपॉइंटमेंट पे आए। मरना तो सब ने ही है। गाइस, ये देखें खत्म ही नहीं हो रही। आप उधर को जाए ना, मैं लाती हूँ। इतनी ज्यादा तेज तेज। चले। Oh my God, I told you। अभी तो बहुत मुश्किल से चलेगी। मैं करूं? हैं? मैं चलाऊं? गाइस देखें, ऊपर से स्नो के। Oh my God। गाइस देखें, गाड़ी नहीं चढ़ रही ऊपर। I'm scared। ये देखें गाइस,
ओह माय गॉड, मैं गिरने वाली थी। मुझे कुछ चीज़ें चाहिए, मैंने कुछ बनाना है, लेकिन रोज़ा खुलने में 1 घंटा रह गया है, सो आई हैव टू बी क्विक। जाती हूँ कुछ चीज़ें लेने। मंसूर लेटा आया था, वो नहीं आया, और वहाँ गेम में था तो वो भी नहीं आया, तो मैंने कहा ओके मैं अकेले चली जाती हूँ, चीज़ें लाती हूँ, फिर बताती हूँ, दिखाती हूँ क्या बनाना है। बहुत ठंड है, ये देखें, बारिश हो रही है तो स्नो थोड़ी थोड़ी कम होती जा रही है, अल्हम्दुलिल्लाह। चले, ये लोगों ने सफाई की हुई है इधर। अगर अपने घर के आगे से स्नो नहीं ना हटाए तो फिर जुर्माना पड़ जाता है। अगर कोई गिरे और आपके घर के आगे गिरे स्नो की वजह से, और आपने अगर स्नो नहीं हटाई हुई तो फिर आपको जुर्माना पड़ जाता है। दैट इज़ वेरी सैड, इसलिए लोगों ने साफ़ किया है। जैसे ये देखें, इन्होंने तो किया है, उन्होंने नहीं किया। अगर मैं वहाँ गिरती हूँ तो, अगर मैं यहाँ गिरूँगी तो मैं उनको ब्लेम कर सकती हूँ, फिर मुझे पैसे मिलेंगे या उनको पे करने पड़ेगा, मुझे पैसे मिलेंगे। मामा देसी कोरियन की वीडियो देख रही हैं। उसकी आयशा खान देखें गाइस, देखो ना गाइस, देखो ना, देखो ना गाइस, देखो देखो ना, पैटिस बन रहे हैं, पैटिस। मैं इतनी जगह नहीं आ रही क्योंकि सारा यूज़ भी तो करना है। मैंने रूह अफ़ज़ा वाला मैं दूध बनाया है। बाय द वे आज 20 है, 19 नहीं 19 है, सॉरी 19 है, आई मिस्टेक। मंसूर फ्रूट चाट बना रहा है। बाहर जाके किधर नाश्ता करने हैं, थोड़ा रिलैक्स फील करते हैं, मौसम नहीं बहुत ही साਡਾ गोश्त ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਪਕੜਨ ਵਾਸਤੇ, ਗੋਸ਼ਤ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਭੁੱਜ ਗਿਆ, ਭੁੱਜਣ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਤੇ ਇੱਧਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਦਾਲ ਦਾ ਮਸਾਲਾ ਉਹ ਵੀ ਭੁੱਜ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪਾਈਆਂ ਨੇ ਲਾਲ ਮਿਰਚਾਂ, नमक, हल्दी ते सूखा धनिया ते जीरा, वो ऐड करके हमने इसको अच्छी तरह से भून लेना है। इतना भूनना है कि ऑयल जो है वो सेपरेट हो जाए। दाल जी मैं धोती सी दाल मैं पूरा पैकेट ही पियो छड़िया है। मैं क्या एलो जी ये करके देखियो मैं पापा खाएंगे नहीं दाल तो बस इतना चिप वाला नहीं खाएंगे है ना। और मैं 12 मिनट का प्रेशर ला दिता, मैं दाल वालों तो फारग हो गई, थोड़े देर हो गई देखो। तो बस जी इसको हमने अच्छी तरह भूनना। उधर हमारा गोश्त जो है वो भी भुज रहा था। अच्छा पिंडियां दे विच 4 टमाटर में चले जाना है। आप देखें हमारी हांडियां जब 70% पक चुकी है ना, उस वक्त मैंने चिकन रोस्ट जो है वो ओवन में रखा है। अच्छा ऐसे देखो जी पिंडियां पक गई, हुण मैं इहदे च प्याज जिहड़ा है ना वो ऐड कीता है। हाँ जी, तो कहने का मकसद ये है कि जब 70% हांडियां पकी हों Hey!